हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग यूपी ट्रिपल एससी का एक इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट करेंगे, वो भी यार टाइपिंग वेब पे। और प्रो डॉट कीबोर्ड का यूज़ किया है दोस्तों, इस जिसमें स्मॉल बैक स्पेस होता है। काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम होती है ना स्मॉल बैक स्पेस प्रेस करने में। तो ओपन कर लेंगे यार टाइपिंग वेब, देन ऑल एग्ज़ाम्स, यूपी ट्रिपल एससी, इंग्लिश का सिलेक्ट करेंगे और लैंग्वेज सिलेक्ट करके डेट कर लेंगे 21 मई का ही। पैसेज ले लेंगे फर्स्ट वाला ही, बड़े वर्ड्स आ रहे हैं, मॉडरेट भी है। तो नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे दोस्तों। इसमें कंडीशन अपने से ये रखनी है कि मिस्टेक काउंट जो है 0 रखना है या मैक्सिमम 1, और बैक स्पेस काउंट जितना कम से कम हो सके, ठीक है। तो स्टार्ट टाइपिंग पे क्लिक करके स्टार्ट कर देंगे। उससे पहले मैं बता दूं, टाइपिंग को प्रेशर में नहीं करना है, बिल्कुल रिलैक्स होके टाइपिंग करना है। स्लो टाइप करो बट रिलैक्स होके एक फ्लो में करना है, ठीक है। तो स्टार्ट टाइपिंग पे क्लिक करके स्टार्ट कर देंगे।
देखिए दोस्तों, जैसा कि 40 की स्पीड आई हुई है, मिस्टेक काउंट एक हो गया था, शायद स्किप हो गया था, स्किप नहीं, हैज को हेड लिख दिया मैंने, तो एक मिस्टेक हो गया है। और 16 का बैक स्पेस आया हुआ है। तो यही था दोस्तों, प्रो डॉट कीबोर्ड का यूज़ करके मैंने किया है। तो आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।